गाइस बिलीव नहीं करोगे यार, ये अच्छा। वाली हालत है। देखो भाई फ़ोन इतना हीट कर रहा है ना बनाते बनाते इतनी गर्मी है कि हम लोग इसके अंदर फ़ोन को रख दिए यार। देख लो यार, उसी से रिकॉर्ड कर रहे थे, ठीक है। इतना ना हीट हो गया कि शॉर्ट बना रहे थे, फिर भी नहीं हो पाया। कभी अभी कुछ 2-3 मिनट हो गया है, इसके अंदर ही रखा हुआ है, ठीक है। अब निकालते हैं भैया, भैया निकाल लो। अरे फ़ोन तो निकाल लो, अब तो हो गया होगा ठंडा। ओ गाइस, अब उससे ही रिकॉर्ड करेंगे यार, ठीक है ना। अब ओके, अब वर्क कर रहा है गाइस। कैमरा देख लो यार। अच्छा ठीक है, अब ओके, लेट्स गेट बैक टू द गेम।